नवंबर का महीना आ गया है। सर्दियां दरवाजे पर दस्तक दे रही हैं। सड़कें कोहरे की चादर ओढ़ कर सोती हैं। सुबह की चाय में चीनी थोड़ी ज्यादा होती है। सूरज खिड़की से दबे पांव आता है। धूप हौले से तुमको जगाती है। वो लड़की जो याद आई नहीं अरसों से, वो फिर से याद आ जाती है। दिल में मोहब्बत अंगड़ाई लेती है। रातें चांद से बातें और लंबी हो जाती हैं। दफ्तर जाने को दिल नहीं करता है। वर्क फ्रॉम होम मैनेजर अलाउ नहीं करता है। चाट की खुशबू पास बुलाती है। किताब